हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। ये देखते हैं क्या है नया टेक्नोलॉजी और ऑटो जगत में। सबसे पहले अपडेट नंबर 1 2022 मारुति अर्टिगा वेरिएंट लीक हुए हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं, होंडा की तरफ लेके आ रही है न्यू एसयूवी इन इंडिया। नेक्स्ट पे चलते हैं, मारुति लेके आ रहा है ब्रेजा पिकअप ट्रक एज अ कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट पे चलते हैं, एक्सयूवी 700 ने प्राइस हाइक कर दिए हैं अप टू 63,000। नेक्स्ट पे चलते हैं, होंडा लेके आ रही है सिटी जो कि ई एच ई वी हाइब्रिड होगी, फर्स्ट इन सेगमेंट होगी। तो फिलहाल आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, सी यू सून।